गेल्या काही महिन्यांपूर्वी कबूतरखान्याचा विषय हा चांगलाच तापलेला आपल्याला पाहायला मिळाला आणि त्यातच हा विषय आहे तो कोर्टामध्ये देखील गेलेला होता आणि कोर्टानंतर महानगरपालिकेचा हा विषय आहे तो त्यांच्या अत्याधारित आला त्यानंतर हेच कबूतरखाने पुन्हा सुरू करण्यासंदर्भात आंदोलन देखील करण्यात आलं आणि त्यावरतीच उद्यापासून उपोषणाला बसणारे निलेशचंद्र मुनी आपल्यासोबत आहेत त्यांच्याशी आपण चर्चा करणार आहोत सर उद्यापासून तुम्ही उपोषणाला बसण्याचं सांगितलेलं आहे काय नक्की भूमिका आहे तुमची काय नक्की याच्या माध्यमातून तुम्हाला सांगा सरद जनता जय महाराष्ट्र शरद गोष्ट ये है कि कई चार महीने से ये कबूतर का विवाद चल रहा है कबूतर मर रहे कहते कि इसके ऊपर कोई कमेटी बिठे अभी तक कोई निर्णय नहीं आया इसलिए पहले भी मैंने गेट ऑफ इंडिया पर अनशन का किया था उसके बाद हमने योगी सभागृह में किया योगी सभाग्रह पर लास्ट हमने दीपावली को अल्टीमेट दिया था कि हम उपोषण करेंगे इसलिए अभी वो दिन आ गया है कल का तीन तारीख का दिन आझाद मैदान के अंदर अन्य जल का त्याग करूंगा जब तक कबूतरों को दाना और सरकार इसके ऊपर इनकी रक्षा और संरक्षण लिए कोई ठोस सबूत कार्य नहीं करती है। जैसे समस्त प्राणियों के लिए ये कोई नियम नहीं लागू करते तब तक हम शांती से नहीं भेटेंगे परंतु गेल्यावेळी तुम्हाला काय सांगण्यात आलेलं होतं गेल्यावेळी चार कबूतरखाने आहेत त्याची परवानगी देण्यात आलेली होती दोन तासासाठी देखील त्या ठिकाणी सांगण्यात आलेलं होतं की कबूतरांना दाणे देण्यासंदर्भात त्याचं काय झालं आणि सरकारने काय सांगितलेलं बघा सरकारशी मी किती वेळा प्रयत्न केलेले आहे त्यांच्याशी माझी काही गाठ झाली नाही आहे तरी पण मान्य देवेंद्र फडणवीस एकनाथ साहेबांना करता तुम्ही आम्हाला लिखित द्या ना तुम्ही नवीन कबुतरखाने तुम्ही खोलचान तो तुमची काही गॅरंटी नाही आहे का तुम्ही ती बंद करचा आम्हाला फक्त ते आमचा दादरचा कबुत्तरखाना आहे दोन तीन जे कबुत्तर खाणे आहेत ते खाणे खोलून टाकावं तुम्हाला वाटत असेल की दादरचा कबुत्तरखाना तुम्हाला प्रॉब्लेम देत असेल प्रॉब्लेम देत आहे तो हमारे को जो कबूतर जो जगह दी अभी दादर का, का दा जैसे गेट ऑफ इंडिया के अंदर मैं बैठा हूँ गेट ऑफ इंडिया का जो नई मुंबई में जाएगा क्या कबूत जाएगा वो पिजन नहीं जाएगा ना इसलिए ये उन्हीं का ही घर है जो जहाँ रहते वह रहते एक किलोमीटर के दायरे तक ही इसका कुछ ना कुछ निर्णय निकले अब समाज को जागृत होने की आवश्यकता है और कबूतर के साथ कुछ लोग राजनीति भी कर रहे हैं धर्म को छोड़कर मैं ठाम बैठा हूँ कि दादर की तड़पात्री हम खोल के रहेंगे और खोल के रहें क्यों क्योंकि हमारे शांतिनाथ परमात्मा का वो जीव है परमात्मा की नजरों के सामने कबूतर मर रहे हैं हमारे परमात्मा के सामने और शास्त्र में लिखा यदि एक दस फुट पे यदि कोई जानवर मरा है या कोई पशु मरा है तो परमात्मा को हम छू नहीं सकते आज लाखों कबूतर खाने हमारे भगवान के सामने इसे समस्त जैन समाज से मेरा आह्वान है कि आप जीव दिया प्रेमी हैं आपके अंदर महावीर की थोड़ी करुणा है और अभी नहीं तो कभी नहीं कि भगवान महावीर ने कहा जीवो और जीने दो किसी भी कहने में किसी के बहकाव में आपको नहीं आना है जैन समाज को एकत्रित होना है पशुओं के लिए एकत्रित होना है प्राणियों के लिए एकत्र तो ही आपका जैन धर्म में जन्म लेना सार्थक होगा और साथवी आप लोगों से नम्र निवेदन है कल बराबर मैं आठ बजे से कुलाबा से प्रस्थान करूंगा और प्रस्थान करके आजाद मैदान के अंदर शांतिपूर्वक यहां पे मैं अंजल का त्याग करूंगा जब तक इसके अंदर सही मुद्दा निकलता नहीं और जब तक इसका कोई निराकरण निकलता नहीं मान्य देवेंद्र फडणवीस जी से मैं आह्वान एक शिंदे साहब से प्रार्थना नहीं करा मेरा सकल जैन समाज आपसे प्रार्थना करता है कि कबूतरों के ऊपर मोक्ष प्राणियों के ऊपर अत्याचार करना छोड़िए हमें हमें मालूम पड़ गया है अभी कि हमारी ओट की कीमत क्या है इसलिए कल आजाद मैदान में, में आना है और मुझे लगता है कि हमारा समाज जागृत हो जाए हम अलग अलग जातियों में अलग अलग पार्टियों में बटे हैं हमारी एक ही पार्टी है वो है जू दया जु दिया जु दिया जिसके अंदर जुदया है वह सच्चा जयनी है जय महावीर परंतु सरकार ने कुछले चार जे लोकेशन है ज्यादा कबूतर खाने हैं तुम्हारा परवानगी होते त्या चार जागर्भ बच मई थे लोग गेले है महित नहीं है ये पॉलिटिशियन राजनीति करता है तो ये लॉलीपॉप देता है कि महाराज शांत बसाओ शांत बैठ जाएंगे ना अभी खुशी की लहर है कोई खुशी की लहर नहीं है कौनता महाराज आया बताओ मुझे आप इन सभी को डरा के लगाए पर मैं डरूंगा नहीं मैं झुकूंगा नहीं कबूतर कबूतरकानी खुलेंगे और खुलेंगे अब नगर पालिका के अंदर मैं घोषणा करूंगा कि प्रत्येक जैन लोग हैं चाहे बॉम्बे, दिल्ली कलकत्ता महाराष्ट्र गुजरात सब आना और सब यहाँ पे बीएमसी के विरोध में लेटर लिखना कि कबूतर कहने खुलना चाहिए और जू दया होनी चाहिए आणि तुमची जी भूमिका आहे ती वेगळी वाटते आणि या आधी जी दादरमधून जी भूमिका घेण्यात आलेली होती ज्या ठिकाणी सरकारसोबत काही लोक जाऊन बसलेले होते त्यांना सांगण्यात आलेलं होतं की चार ठिकाणी आहेत ती आम्ही परवानगी देऊ कुठेतरी समाजामध्येच वेगवेगळी फूट आहे का काय वाटतं याच्यामुळे कबुतर चा जो निर्णय आहे तो योग्य होत नाही बघा आगामी नगरपालिकाचा चुन्यासाठी ही विवाद चालू आहे मी या कबुतराशिवाय धर्माला जुळू देणार नाही जे सत्य आहे ते सत्य के सामने लावूंगा हमारा कोई पार्टी से कोई लेना देना नहीं है हमारा किसी से कोई लेना हमारा कबूतर खाना खुल जाना चाहिए और जुओं को दाना करना चाहिए यदि आप दो घंटे का देते हैं तो जो बीमार पीजन है जो छोटे छोटे बच्चे हैं दो घंटे में कैसे होगा दो घंटा आपको हमें सुबह दे दो घंटा दो शाम को दे दो चार से पाँच हमारा कर दीजिए आप बस राजनीत समाजवाला विभाग तक का राजकारण पक्का कबूतर के साथ हो रहा है राजकारण के कारण ही कबूतों को लाया गया है बाला साहब की सरकार तब हुआ नहीं कांग्रेस की सरकार तब हुआ नहीं तो अभी ये कैसा हो रहा है तो देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री साहब से कहना चाहता हूं कि जिन लोगों को आपने जिम्मेदारी दी थी कि यह कार्य करने के लिए वो लोग इस कार्य करने के लिए असमक्ष अस है इसलिए मुझे रोकने का प्रयास कर रहा है और मेरे रोकने के प्रयास के मेरे दबाव के कारण इन्होंने नए कबूतर खाने खोलने का तो हमको नए कबूतर खाने ने हमको पुराने ही कबूतर खाने और जो लोग नए नए कबूतर खाने खोलते हैं तो बहुत खुशी के दिन आप खोलिए पूरे भारत के अंदर आप खोलिए मैं उनका अभिनंदन करूंगा कोणाला फायदा होईल या संपूर्ण घटनेचा ज्या ठिकाणी तुम्ही बोलताय की राजकारण होत आहे आणि या ठिकाणी धर्माला बघा कांदे के चकर में, गे, के चक्कर चक्कर मुर्गे शिवसेना अब कबूतर किसको लेके डुबेगा ये जैन समाज को पजना चाहिए तुम्ही देखील सांगितलेलं होतं की तुम्ही देखील एक संघटना उभारणार आहात त्या संघटनेलाच घेऊन तुम्ही हा पूर्ण विरोध करता बघा मी कट्टर सनातिनी आहे माझ्या संस्थाचं नाव बघी काय राष्ट्रीय सनातन छत्तीस कोम सेना ये राजस्थान प्रांतले जो लोग परेशान करता है हिंदुत्व तो हमें व्यापारी आहेत जित जीव तो राहीन तिथि मालव तो कल्याण रहें तथा तो आरग्या संबंध राहीन महाराष्ट्र मधे महाड़ आली होती महाड़ आई थी उस समय हमारे पृथ्वीराज कोटारे ने दो करोड़ रुपये वहाँ दिए जब जब भी महाराष्ट्र के पावन पार्श्वभूमि के ऊपर जब जब भी कोई संकट आएगा तो ये राजस्थान छत्तीसगढ़ उनके लिए सेवा के लिए तप्तर रहेगा वो और ये जो हमारी जो संगठन है मात्र गोरक्षा और प्राणी मात्र रक्षा के लिए काम करेगी और मैंने इस संगठन तो के मराठी और मारवाड़ी का विवाद है ना हम हमारे मारवाड़ी की बात करें कि आप कंपलसरी आपको मराठी बोलना पड़ेगा छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम से आपको दुकान का नाम रखना पड़ेगा आप भी अपने दुकान के अंदर महारा प्रताप छत्रपति शिवाजी का फोटो लगाइए और आपको कंपल्सरी आपको मराठी बोलना है क्योंकि छत्रपति शिवाजी का महाराष्ट्र है ये जो महाराष्ट्र है ये छत्रपति शिवाजी का महाराष्ट्र है जो छत्रपति शिवाजी महाराज ने दृघ्य दृष्टि थी हमको बाहर से नहीं बुलाई छत्रपति शिवाजी महाराज ने हमें व्यापार बुलाया इसलिए हमारा जन्म भले राजस्थान में हुआ पर हमारी कर्म भूमि महाराष्ट्र है इस महाराष्ट्र भूमि में हमने सब कुछ दिया धन वैभव समृद्धि प्रसिद्धि सब दिया जब जब भी इस महाराष्ट्र के धरती कर विघ्न कोई संकट आ गए तो ये मेरी संगठन उस हर प्रत्येक मराठी व्यक्ति के लिए और सनातन धर्म के लिए ये ये हमारा जो पार्टी नहीं है ये मेरा संगठन काम करेगा जर आता तुम्ही उपोषण करू सरकारने ऐकलं नाही तर पुढचं बोल काय अमरण उपोषण अमरण उपोषण जोपर्यंत हे आय टी आय जोपर्यंत याचा जी आर काढत नाही तोपर्यंत मी तोंडामध्ये पानी डाल मोह मय पानी डालूंगा नहीं और आप भी सच्चे जैन है इतने साल तक हो तो आप प्रत्येक नहीं, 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 नहीं।, तो नहीं है टूटा तो भी आप चुप बैठे थे दोबारा अभी पूना का जो मंदिर है उसको भी बेच दिया अब कबूतर खाने जैन मंदिर है कल उपाश्रय के अंदर जैन मंदिर उपाश्रय सुरक्षित नहीं रहेंगे इसलिए मोदी जी ने कहा बटोंगे तो कटोंगे इसका मतलब है कि जेहनों को भी बोला है राजस्थान समाज को बोला है संगठित रहोगे तो राष्ट्र की रक्षा होगी देश की रक्षा होगी और महाराष्ट्र की भी रक्षा होगी तो मैं चाहता हूं कि जितने जूदिया प्रेमी है मात्र ये जो कबूतर जो ज्यूदिया एक मात्र नहीं है मैं गाय के लिए भी आंदोलन अभी स्टार्ट करूंगा गौ माता के लिए भी आंदोलन करूंगा परंतु जर दादरच्या इकडचं कबूतर खाण्याचा जो परत प्रश्न निर्माण झाला तर त्या ठिकाणी मागच्या वेळी जसं आंदोलन झालं त्या आंदोलनाचं रूपांतर वेगळ्या गोष्टीमध्ये झालं तसं काय होण्याची भीती आहे का कारण जर तसं झालं जर कोर्टाने चांगले निर्णय आहे त्यामध्ये महानगरपालिकेने जर ताडपत्री काढली नाही तुमच्या माध्यमातून हो तुम ताडपत्री काढण्याचा ता प्रयत्न झाला तर मग कुठेतरी तशी परिस्थिती निर्माण होऊ शकते बघा आम्ही शांतीप्रिय समाज आहे कानून आणि न्यायालय यांचं आम्ही उल्लंघन करणार नाही दूसरी गोष हाँ लोकानी आम ताड़ तुम ताड़पत्री निकालो दाना डाल सकते तो तुम रात को तीन बजे तुम ताड़पत्री लगा सकते हो तो कोर्ट देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि तो ताड़पत्री निकाली क्यों नहीं तुमने क्यों नहीं निकाली तुमने ताडपत्री इसलिए हमारे जैन लोग थे वो भावुक हो गए कि बहुत सारे जैन लोगों ने खाना नहीं खाया था कबूतर मर रहे थे अंदर सौ से डेढ़ सौ पांच सौ कबूतर नीचे लोगों के पैरों में आ रहे थे तो जीव दया प्रेमी भावना हो गई और हमको यदि आदेश दे ही दिया है खोलने का तो नगर पालिका नहीं खोली इसलिए हमने खोल दिए और दूसरी बात है कि हम वापस वो ताड़पत्री खोलना आतंक करना या फिर उसको कोई त्रांडव करना हम नहीं करेंगे हम अमरण उपोषण करेंगे क्योंकि इस अमरण उपोषण से भारत आजाद हुआ था तो आज जब तक रण के अंदर कबूतर अपने घर के अंदर उसकी जगह नहीं मिलती बहुत जगह होगा अभी पूरे मैं तो आह्वान करूंगा कि जैन को प्रत्येक जैन लोग इसका हर प्रत्येक गांव में प्रत्येक नगर के अंदर इसका निषेध करें क्योंकि ये प्राणियों की आज कबूतर सुरक्षित नहीं जैन मंदिर सुरक्षित नहीं जब तक मुसलमानों के लिए सनातन बोर्ड है मुसलमानों के लिए जैसे बोर्ड दिया है तो वैसे भी हमारे एक सनातन बोर्ड भी होना चाहिए जिसके मंदिर जिनाले और शिवालय ये सुरक्षित रह सके प्रश्न विचारतो या ठिकाणी आहे जे संपूर्णपणे आंदोलन केलं जाईल तुमच्या माध्यमातून उपोषण केलं जाईल परंतु कोर्टाच्या जा नोटीस काय कोर्टाने जी नोटीस दिलेली होती त्याला कसं पाहता आणि त्याच्या माध्यमातून कबूतरखाने बंद करण्यासंदर्भात सांगितलेलं होतं तर कोर्टाच्या हाय कोर्टांनी राज्य सरकारला दिला आहे राज्य सरकारनं सीने दिलेला आहे कोर्टाच्या विलंगनाचा आम्ही अपमान करणार नाही मी पहिले मातलं धर्म के खिलाफ होगा तो हम वो कदम जरूर उठाएंगे धर्म के खिलाफ ना तो धर्म है कबूतर का हमारा जैनों का धर्म है कि सुबह उठती कुत्ते को रोटी देना दूसरे कबूतर को दाना देना और तीसरे रोटी गाय को देना हमारा धर्म है तो हमारे धर्म की तो हमारा हमारे इस भारत देश के अंदर हिंदुत्व की सरकार है यदि हम कुत्ते को रोटी नहीं दे सकते गाय को रोटी नहीं दे सकते कबूतर को दाना नहीं दे सकते तो फिर कौन सी हिंदुत्व है यहाँ पे हमको हिंदुत्व श्री छत्रपति शिवाजी महाराज की विचारधारा वाला ही हिंदुत्व हम सहन करेंगे इस प्रकार के राजनीतिक लोग इसलिए देवेंद्र फडणवीस साहब से एक नाथ सिंधी साहब से जिन लोगों का आपने जिम्मेदारी दी थी देखिए हाईकोर्ट का नहीं हाईकोर्ट ने किसको दिया है राज्य सरकार को राज्य सरकार ने किसको दिया है बीएमसी को राज्य सरकार ने जो कमेटी अभी तक देवेंद्र फडणवीस ने तीन महीना हो गया अभी तक कमेटी क्यों नहीं बिठाई दूसरी बात है नगर पालिका कौन होते कि जी आर निकालने का आप बोर्ड निकालते कोई है कानूनी आपका जब तक हमको हमारे जैन समाज को लिखित देते नहीं है तब तक हम शांति से बैठेंगे नहीं है हम समझ चुके हमारी औकात कितनी है हम ये समझ चुके कि एक ही हमारे पास शस्त्र है वो है वोट की ताकत और एकता की ताकत यदि आपके पास एकता रहेगी तो आपके मंदिर भी सुरक्षित रहेंगे शिवालय भी सुरक्षित रहेंगे गाय भी सुरक्षित रहेगी और हमारे कबूतर खाने भी सुरक्षित रहेंगे वेगळा प्रश्न आहे हा विषय झाला भावनिक त्यासोबतच तुम्ही उपोषण दे, करताय परंतु अनेक नागरिकांचं म्हणणं आहे जे दादर परिसरात राहतात त्यांचं म्हणणं आहे की ज्यांना कबुतरांना खायला घालायचंय त्यांनी त्यांच्या घरामध्ये खायला घाला किंवा मग तुमच्या बाल्कनीमध्ये वगैरे खायला घाला तर दुसरीकडेच पाहिलं तर ज्यावेळी ताडपत्री त्या कबुतर टाकण्यात आली त्यानंतर बरेचसे कबूतर आहेत ते त्या ठिकाणी कमी झाले आणि आता जर परिस्थिती पाहिली तर तिकडे कबूतर दिसतच नाही आहेत त्यामुळे कुठेतरी हा निर्णय आहे तो वेगळ्या अँगलनी घेऊन घर असं करणं योग्य राहील का आणि त्या संदर्भात अनेक नागरिकांच्या त्याच्या प्रतिक्रिया देखील बघा जितकी जेवढे बी जैन लोक आहेत ना आपल्या घरामध्ये खिडकीमध्ये दाना ठेवत आहेत ते कबूतर लाख कबुतर मेले कुठून कबुतर दिसणार आहे सर तुम्हाला त्याला दाना नाही पाणी नाही दोन दिवसापासून पाऊस चालू आहे ते कबुत्तर मेले तुम्हाला कुठून दिसणार आहे माझं म्हणणं आहे जे लाख कबुतर तुम्ही मारले त्याची भरपाई कोण करून देणार आणि आता ते मरून राहिले त्याची भरपाई तू कोण करून देणार तर आमच्याशी बोलल्याबद्दल तर आपण पाहिलं या संपूर्णपणे विषयामध्ये जोपर्यंत राज्य सरकारकडून लिखित स्वरूपामध्ये या संदर्भात जी कमिटी स्थापन करण्यासंदर्भात सांगितलेलं होतं तो तोपर्यंत येत नाही तोपर्यंत हे उपोषण सुरू राहणार असं या ठिकाणी निलेश चंद्र मुनी यांनी सांगितलेलं आहे त्यामुळे आता उद्यापासून होणाऱ्या उपोषणाचा परिणाम हा राज्य सरकारवरती कसा प्रकारे होतोय आणि याच्यावरती काय निर्णय होतोय हे देखील पाहणं तेवढंच महत्त्वाचं ठरणार आहे व्हिडिओ सह निखिल चव्हाण टी व्ही नाईन मराठी मुंबई हे आहे देशातील नंबर वन न्यूज नेटवर्क आणि आपण पाहत आहात टी व्ही नाईन मराठी एकमेव